आज पता नहीं कहां से हमारे घर में एक छोटा सा पपी घुस आया। देखने से ऐसा लगा जैसे अभी कुछ दिन पहले ही जन्म लिया होगा। अब इस पपी को देखकर हमारे दोनों पपी भी बहुत खुश हो गए और इस छोटे से पपी को खिलाने लगे। लेकिन मैंगो को देखो कितना डर रही है, तो मैंने भी इसे और डराया। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि ये हमारे घर पे आया कैसे। तो मुझे उन दोनों ने बताया कि गली के बच्चे खेल रहे थे इसके साथ। लेकिन जब मैंने इससे पूछा तो उसने बताया, धीरज भैया आपके घर के बगल में ही रहता है ये, जब आप मुंबई गए थे तब ये पैदा हुआ था। अब हम तो इसके साथ खेल रहे थे, लेकिन इसकी माँ को देखो कितनी चिंता हो रही है इसकी। बगल वाले घर पे चढ़ के आ गई देखने के लिए कहीं इसको कोई चोट तो नहीं पहुंचा रहा। इसलिए जल्दी से इसे लेकर हम इसके घर छोड़ने आ गए और यहाँ आकर देखा तो उसके 4 भाई और हैं और सभी के सभी बहुत प्यारे, लेकिन बेचारे बहुत कमजोर लग रहे थे। तो मैंने सोचा चलो इनके लिए कुछ खाने पीने का इंतजाम किया जाए। लेकिन तभी मेरी नजर पड़ी एक ऐसे पपी पर जिसकी गर्दन के पास चोट लगी थी। इन बच्चों से पूछा तो उन्होंने बताया शायद दूसरे कुत्ते ने काट लिया है। अब इसका घाव और ना बढ़ जाए इसलिए मैं लेकर जा रहा हूँ इसे डॉक्टर के पास। मिलते हैं अगले व्लॉग में, जब तक के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए।